हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Realme GT5 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन की जो साउंड की प्रॉब्लम है उसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमारे फ़ोन में जो है ना कभी कभार ऐसा होता है कि साउंड की प्रॉब्लम आती है कि हमारे फ़ोन से जो है ना साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए आपको जो है मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फोन की जो एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी होती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। तो अपने फोन को जो है एक बार जो है रीस्टार्ट जरूर करना है। ठीक है, अब इसके बाद दोस्तों आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको जो है ना हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, होता क्या है कि हम अपने फोन को रेगुलर यूज करते हैं तो उसमें थोड़ी बहुत जो है धूल मिट्टी चिपक जाती है जिसकी वजह से साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा प्रेशर या ताकत के साथ नहीं करना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फोन का स्पीकर जो है बिल्कुल खराब हो सकता है। तो आपको हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, इस बात का ध्यान रखना है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, मुझे अपडेट नहीं करते, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं चलता है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेटेड है या नहीं, आपको कैसे चेक करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है ना सबसे ऊपर की साइड ये सर्च आइकन का ऑप्शन आपको टैप करना है और यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में टाइप करना है सिस्टम अपडेट टाइप करना है या फिर सॉफ्टवेयर यहाँ पर आपको टाइप करना है। ठीक है, तो आपको जो है ना नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा या फिर सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे आपको टैप करना है। आपका फोन आपको डायरेक्टली इस सॉफ्टवेयर अपडेट के पेज में लेकर आ जाएगा। आपको जो है अगर यहाँ पर इस पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर कुछ भी लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट हो जाएगा और आपके फोन की जो साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर जो है ना आपको कुछ बातों का और भी ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर जो है ना ये भी चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो ब्लूटूथ है किसी ये चालू नहीं होना चाहिए। मोबाइल फोन का जो ब्लूटूथ होता है जो किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा तो हमारे फोन में से जो है साउंड की आवाज नहीं आती। ठीक है, ब्लूटूथ को बंद कर देना है और ये भी चेक करना है कि आपका मोबाइल फोन जो है साइलेंट मोड पे एक्टिवेट नहीं होना चाहिए। ठीक है, इसे भी आपको साइलेंट मोड से फोन को हटा देना है और ये भी चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो डू नॉट डिस्टर्ब की जो सेटिंग होती है ना ये आपकी चालू नहीं होनी चाहिए। ठीक है, ये भी आपको बंद कर देनी है। अगर आपको डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग यहाँ पे नहीं मिलती है तो आपको जो है ना मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करेंगे ना तो यहाँ पर आपको सब सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। तो यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है डू नॉट डिस्टर्ब। ठीक है, इस तरीके से डू नॉट डिस्टर्ब आप टाइप करेंगे तो आपको नीचे की साइड डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे आपको टैप करना है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है दोस्तों आप इसे टाइप करेंगे, यहाँ पे सेटिंग का ये वाला ऑप्शन सेटिंग साउंड एंड वाइब्रेशन वाला। ठीक है, तो यहाँ पर आपका फोन जो है डायरेक्टली आपको डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, इसे टैप करना है और आपका यहाँ पर जो है डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग अगर आपकी चालू है तो इसे आपको बंद कर देना है। ठीक है ना, तो दोस्तों ये आपको कुछ बातों का यहाँ पर भी इन सब का ध्यान रखना है। अब दोस्तों आखिरी प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने फोन को रीसेट कर देना है। ठीक है, देखिए दोस्तों, आपको फोन को है ना रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले वाले प्रोसेस अगर काम नहीं करते उनमें से कोई भी, तब आपको अपने फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना। ठीक है, फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है सबसे ऊपर ये ऑप्शन मिलता है सर्च आइकन का, इसे टैप करना है और यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में टाइप करना है रीसेट। रीसेट आप टाइप करेंगे तो रीसेट का ऑप्शन आपको नीचे शो हो जाएगा, इसे आपको टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, रीसेट पे आपको टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन मिलेगा। फैक्ट्री रीसेट पे आप टैप करेंगे तो आपका मोबाइल फोन जो है वो रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन में जितना भी डेटा है ना सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर दीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। ठीक है, तो दोस्तों ये सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो आपके इस मोबाइल फोन का जो साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस मेरे बताए हुए यूज करने के बाद भी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना यह है कि आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहां पर आपको चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए दोस्तों, हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके मोबाइल फोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं।